आपको जो बताने जा रहा हूँ जिस बीमारी के बारे में, ये आमतौर पर आम आदमी को इसके बारे में इल्म नहीं है। ये बेसिकली सोने में सांस का रुक जाना इसमें होता है। इसको हम आम मेडिकल टर्म में ऑब्स्टेट्रिक एपनिया बोलते हैं। ये उन लोगों में होता है जिनका वजन बढ़ता चला जाता है, बढ़ता है, और जो हम BMI, जो मेडिकल टर्म में BMI कहते हैं, जो वजन और हाइट की वजह से होता है, जो 30 से ज़्यादा हो, उसका एक एवरेज निकलता है 30, अगर उससे ज़्यादा हो उनमें होता है। या कॉलर साइज 16.5 यानी 16.5 इंच से ज़्यादा हो तो उनमें भी ये होना शुरू हो जाता है। इसमें बेसिकली होता ये है कि खराटे करते हैं, पूरे ज़बान का पिछला हिस्सा नींद में और सांस की नाली के ऊपर आता चला जाता है। यहाँ पे इसमें ये हल्का खराटा होता है, फिर वो आता चला जाता है, यहाँ तक कि खराटे की पिच जो है ये आवाज़ बढ़ती चली जाती है, यहाँ तक कि जो ज़बान का पिछला हिस्सा वो बिल्कुल सांस की नाली को बंद कर देता है और एकदम से जो है वो सांस रुक जाती है और मरीज़ एकदम से आँख खोल देता है या पैर हिला देता है या हाथ हिला देता है। इससे उसकी नींद जो है वो पूरी रात में मुतासिर होती चली जाती है। गहरी नींद में वो नहीं जा पाता, इस तरह वो पूरी रात इसी तरह गुजार देता है। जब सुबह उठता है तो ऐसा लगता है कि नींद सही तरह पूरी नहीं हुई, सही तरह सोया नहीं हूँ, सर में दर्द होना, सर का भारीपन होना और सुस्ती का होना, और दिन भर में वो कोई भी अच्छे का सही काम नहीं कर सकेगा। यानी कि जिस तरह के ध्यान लगा के ज़हनी तौर पे जो काम करने होते हैं, हिसाब किताब करना, वो नहीं कर पाएगा। और अमूमन ये होता है कि फिर आगे चल के बैठे बैठे जब सब साथ बैठे हुए हों या कोई काम कर रहे हों तो नींद का झोंका आ जाता है। और बहुत ज़्यादा सीवियर केसेस के अंदर ये भी होता है कि गाड़ी चलाते जाते भी नींद के झोंके में चला जाता है और खतरनाक एक्सीडेंट हो सकता है। और इस सुस्ती की वजह से दिन भर में गरीब बात है, जब रात को नींद पूरी नहीं होगी और दिन भर में सुस्ती रहेगी तो बैठे बैठे बदन का और बढ़ना शुरू हो जाता है, कि ब्लड प्रेशर भी हो जाता है और शुगर के भी अमराज में मुब्तला हो जाता है। इसके लिए सबसे पहले तो चीज़ ये करनी है कि आपकी जो भी मालिज है, चेस्ट स्पेशलिस्ट हो या स्लीप की जो मालिज होते हैं, फिजिशियंस होते हैं, उनसे रब्ता किया जाए और उनसे इसकी डायग्नोसिस करने के लिए, तशखीस करने के लिए तरीक़ाकार पूछा जाए, टेस्ट पूछा जाए। इससे ज़्यादातर ये होता है स्लीप स्टडी होती है, जो इसी तरह ही होती है कि रात के वक्त सोते वक्त उनको एक आला लगा दिया जाता है, उसको पॉलीसोनोग्राफी बोलते हैं, वो लगा के उसकी चीख पे चेक किया जाता है। दिन में रात भर में सोते वक्त की दफ़ा का पैर का हिलना, ऑक्सीजन की सिचुएशन कम होना, आँखों का खुलना, ये सब चीज़ें उसमें चेक की जाती है। फिर इसके हिसाब से अंदाजे के मुताबिक उसका इंडेक्स तरतीब दे दिया जाता है। अगर वो माइल्ड, मॉडरेट और सीवियर में इसको हम एक तरह से कैटेगराइज करते हैं और फिर उसके हिसाब से कोई मशीन या कोई इसका इलाज तजवीज़ किया जा सकता है। वर्जिश का करना बहुत ज़रूरी है ताकि मरीज़ अपना वज़न कम करता रहे, और जितना वज़न कम होगा, जितना बेहतर होगा, तब जाके ये मर्ज से छुटकारा हासिल किया जाएगा। CPAP मशीन होती है जो इस अमराज में लगाई जाती है ताकि जो ग्राफ में जो खराटे ले रहे होते हैं उस खराटे को कम किया जा सकता है। उसका प्रेशर हमने भी पहले बात की है, पॉलीसोनोग्राफी जो करेंगे उस पर हम इंडेक्स करते हैं, जो इंडेक्स में आता है उसके मुताबिक उसके प्रेशर को सेट किया जाता है और रात के बाद वो मुंह के पे या नाक पे लगा दिया जाता है। उस प्रेशर जो मस्कुलर प्रेशर जो हमने तशख़ीस किया होता है उसके मुताबिक हम उसको लगा देते हैं ताकि जो रात में खराटे के लेने का अमल है वो खराटे नहीं हो, वो सांस की नाली खुली रहती है और रात का नींद बेहतर हो जाएगी। तो सुबह के वक्त जब मरीज़ जागता है तो वह बेहतर महसूस करता है, चुस्त रहता है और सारे कामों के अंदर जो है वो आराम से वो काम कर सकता है। खासतौर ये जहनी समाज के हिसाब किताब है, काम है, उसमें अच्छी रहता है और वर्जिश भी इस चीज़ को वो बेहतर बना सकता है। शुक्रिया। मज़ीद मालूमात के लिए नीचे दिए हुए नंबर पर आप रब्ता करके इस बीमारी के बारे में मालूमात हासिल कर सकते हैं।